हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपने बर्ड्स की केयर कर रहे होंगे। दोस्तों, हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम अपनी वीडियो का आगाज़ बजीज़ की प्रोग्रेस से करते हैं। देखिए दोस्तों, ये आप देख सकते हैं अंदर ये बजरी की मादी बैठी हुई है। इस वक्त हिल नहीं रही है। व्यूअर्स, आप इसके अंदर देख सकते हैं कोई 1 2 3 4 5 6 बच्चे बैठे हैं। करीबन इसमें सारे ही जो है वो बजरीज बैठे हुए हैं और एक सिर्फ रेड आइस का स्प्लिट है। तो आगे चलते हैं। व्यूअर्स, इसमें आप देख सकते हैं कि 1 2 जो है वो बड़े बच्चे बैठे हुए हैं बजरी के और 2 छोटे बच्चे हैं। आगे चलते हैं। व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं छोटी मटकी है, इसमें 3 अंडे हैं। बजरी की मादी बैठी हुई है, नज़र आ रही है आपको। बजरी नहीं है, सॉरी, रेड आइस की मादी बैठी हुई है और 3 अंडे इसके। आगे चलते हैं। दोस्तों, इसमें आप देख सकते हैं ये स्पेंगल ने 5 अंडे दिए हुए, आपको नज़र आ ही रहा होगा। तो फिर हम आगे चलते हैं। दोस्तों, इसमें मेरे ख्याल से आपको अगर नज़र आ रहे हैं, मुझे तो नज़र नहीं आ रहे। देखिए आप, ये इसके आप अंदर देख सकते हैं क्या है, बजरी की मादी बैठी है। क्या देख सकते हैं आप। तो व्यूअर्स, आपने ये अभी पाइट की देखी थी प्रोग्रेस। अब मैं आपको ये दिखाता हूँ इधर। इसमें फ़िलहाल तो कोई बच्चा नहीं बैठा हुआ। हम अब मेरे ख्याल से बजीज़ की जो प्रोग्रेस है वो मुकम्मल हो चुकी है। अब मैं आपको राह की प्रोग्रेस दिखाता हूँ, तो आइए देखते हैं। अच्छा दोस्तों, ये भी देख लें, बजरी की मटकी है। देखिए दोस्तों, ये आप देख सकते हैं 4 अंडे इधर को पड़े हुए हैं और एक ये पड़ा है। भाई बता रहे हैं 6 है, तो वो पीछे हुए हैं, वो देख सकते हैं आप, एक इसके पीछे तोते के। आगे चलते हैं। ये रहा कि आपने प्रोग्रेस देख ली, ये आप देख सकते हैं बाहर आ गया था तोता भी। दोस्तों, ये आप देख सकते हैं कि ये लव बर्ड्स हैं, ठीक है। ये आप देख रहे हैं, तो आपको मैं इनकी फीड भी दिखाता हूँ। ये लूसन डाला है फ़िलहाल, तो आज संडे था इसलिए। इसी तरह रात को भी ये लूसन डाला हुआ है, ये देख सकते हैं। आगे आपको बजीज़ की। दोस्तों, ये बजीज़ के हमने ये कैल्शियम डाली हुई है, ग्रिट, साथ में काला नमक का पत्थर पड़ा, और ये जो है आप देख सकते हैं ये नमक का पत्थर है। ये भी लूसन है जो टब में आप देख रहे हैं, और इस तरफ ये दाना इनको दिया हुआ है मिक्स बजीज़ को, और इसके अंदर जो है वो कैल्शियम चीज़ें डाली हुई हैं विटामिन की। तो दोस्तों, आपको मैं अपनी पूरी कॉलोनी दिखाता हूँ। सबसे पहले दोस्तों, ये आप देख सकते हैं कि ये अंदर गीज़र लगा हुआ है बर्ड्स को हीटअप करने के लिए। ये आपको मटकियाँ दिखाता हूँ मैं, ये आप देख सकते हैं। ये तमाम तोते बैठे हुए हैं लाइन से। ये आपको मैंने दिखाया था, ये भी देख सकते हैं आप। दोस्तों, ये ऊपर भी लाइन लगी हुई है मटकियों की, देख लें आप। कुल 32 मटकियाँ हैं इस पूरी कॉलोनी में। इस साइड पे ये आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं। ये इधर अलग जगह पे 3 बैठे हैं तोते। ये यहाँ बैठने की जगह है, पिंजरा है पीछे। ये होती है जिससे बर्ड्स के जो है जैसे लूसन पालक धोना हो वो धो देते हैं यहाँ से। और दोस्तों, ये आप ऑटोमेटिक लाइट देख सकते हैं जिसमें हमने टाइमर लगाया हुआ कि जब रात के वक्त ये जलती है और सुबह 5 बजे फजर के बंद हो जाती है। दोस्तों, यही हमारी प्रोग्रेस थी। देखते रहिए और सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए। थैंक्स।